हेलो एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारी चैनल देसी टिप्स हिंदी में। आज के इस वीडियो में यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से आप खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। अगर आपको बहुत पुरानी खांसी की प्रॉब्लम है या 1 से 2 दिन में ही आपको खांसी हुई है, तो चाहे बच्चे हो या बुजुर्ग लोग जो होते हैं हमारे सभी को ये अगर आप ये नुस्खा अगर 1 दिन ही आप इसको यूज़ करेंगे तो जो खांसी है वो चंद मिनटों में ही गायब हो जाएगी। यहाँ पर जो मैं आपको तरीका बताऊंगा वो आप अच्छे से देख लीजिए, सुन लीजिए, फिर ही आप इसका यूज़ कीजिए। यहाँ पर अगर आप ये जो नुस्खा देखकर वीडियो स्किप करके चले जाते हैं तो हो सकता है आपको ना पता चले कितनी क्वांटिटी में आपको इसका यूज़ करना है, बच्चों को कितनी क्वांटिटी में इसको आपको देना है ताकि जो खांसी है वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए। यहाँ पर हम सिर्फ 2 से 3 चीज़ों का यूज़ करने वाले हैं ताकि जो है ज़्यादा से ज़्यादा आपका खर्च भी ना हो और जो खांसी है वो आसानी से ठीक हो जाए। तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो यहाँ पर आप जो पहली चीज़ यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर मैंने तुलसी के पत्ते यहाँ पर ले लिए हैं। तो आपको लगभग ये जो नुस्खा है वो दिन में 1 से 2 बार करना है, तो आपको 2 से 3 पत्तों की यहाँ पर ज़रूरत होने वाली है। तुलसी के जो आप पत्ते हैं अच्छी तरह से ले लीजिए, अच्छी तरह से आप देख लीजिए तुलसी के पत्ते हैं, आपको अच्छी तरह से इसको वॉश करना है। 2 से 3 पत्ते ले लीजिए। दूसरी इसमें हम जो चीज़ यूज़ करेंगे वो है काली मिर्च। तो आपको लगभग यहाँ पर 3 काली मिर्च है, वो इसको छोटे छोटे जो दाने हैं इसको आप पीस लीजिए अच्छे से। काली मिर्च का आपको पाउडर यहाँ पर तैयार कर लेना है। हमने देखिए 3 से 4 काली मिर्च का ये जो पाउडर है वो यहाँ पर तैयार कर लिया है। बस दोस्तों, नुस्खा बड़ा ही आसान है और बड़ा ही आपको इजी समझ में भी आ जाएगा और इसका जो रिजल्ट है वो अमेजिंग है। इससे जो खांसी है वो 1 से 2 बार अगर आप इसका यूज़ करेंगे दिन में तो बहुत ही आसानी से चली जाएंगी। तो आपको दोस्तों सबसे पहले तो इस तरह की एक छोटी सी कटोरी ले लीजिए, चम्मच भी आप अगर लेते हैं तो भी चलने वाला है। लगभग से 2 चुटकी जितनी आपको ये जो काली मिर्च का जो पाउडर है वो यहाँ पर ले लेना है। देखिए मैंने कितना लिया है, 2 चुटकी की मात्रा में ये जो काली मिर्च का पाउडर है वो यहाँ पर ले लिया है। लगभग से आप 2 चुटकी या 1 चुटकी की मात्रा में जो पाउडर है वो यहाँ पर ले लीजिए। मैं आपको आगे बताऊँगा कि बच्चों को आपको कितनी क्वान्टिटी में देना है इसको। इसके बाद अगर आपके पास शहद नहीं है तो जाइए बाज़ार से जाके शहद ले आइए, क्योंकि शहद के बिना ये नुस्खा काम नहीं करेगा। तो आपको यहाँ पर शहद का यूज़ करना है। ये हमने यहाँ पर शुद्ध शहद इसमें ऐड कर दिया है। लगभग से बस 1 चम्मच या आधा चम्मच की मात्रा में आप यहाँ पर ये शहद है जो इसमें ऐड कर दीजिए और इन दोनों को अच्छे से मिला लीजिए। इतना ही दोस्तों आपको करना है। खांसी को भगाने के लिए आपका ये जो नुस्खा है वो बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। अब ज़रा रुकिए, वीडियो को यहाँ पर स्किप ना कीजिए, तो आपको पता चल जाएगा कि इसको कब लेना है, कितनी मात्रा में यहाँ पर आपको इसको लेना है। ये देखिए दोस्तों, अच्छी तरह से हमारा ये जो नुस्खा है वो बन के रेडी हो गया है, तैयार हो गया है। अब दोस्तों आपको दिन में इसको 2 बार लेना है। मतलब एक बार जब आप लेंगे तब इस तरह का एक तुलसी का जो पत्ता है वो आप यहाँ पर ले लीजिए और इसमें ये जो तुलसी का पत्ता है वो इसमें आप यहाँ पर शहद और जो काली मिर्च का पेस्ट है वो आप इस तरह से बस आपको लगा देना है यहाँ पर। ये देखिए अच्छी तरह से लगा लीजिए, या अगर आप इसमें अच्छी तरह से नहीं लगता तो ऊपर से आप आधा चम्मच ये जो तुलसी का पत्ता है आपको लगभग चबा चबा कर खाना है। साथ में शहद भी आपको मिला ही दिया है। इस तरह से आप इसमें लेके लगभग से आधा चम्मच की मात्रा में आपको इसका यूज़ करना है। आप इसको अच्छी तरह से चबा चबा कर खा लीजिए और ऊपर से दोस्तों आपको हल्का सा गुनगुना पानी है इसका यूज़ करना है। ये तो हो गया बड़ों के लिए। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो छोटा तुलसी का पत्ता लीजिए, इतना सा। ये देखिए आप, हमने यहाँ पर ये जो शहद वाला जो मिश्रण यहाँ पर यूज़ किया था वो आधा चम्मच लिया था, तो उससे भी आप आधी क्वांटिटी में बच्चे को दीजिए। साथ में उसे भी थोड़ा गुनगुना पानी पिला दीजिए। दिन में बस आपको 2 बार करना है। एक, जब आप सुबह उठते हैं, जो आप नाश्ता बाश्ता वगैरह कुछ कर लेते हैं, उसके 1 घंटे बाद इस नुस्खा का यूज़ करना है। और रात को सोने से पहले, जब आप रात में जो सोने का आधा घंटा जो टाइम होता है उससे पहले आप इस नुस्खे का यूज़ कर लीजिए। अपने बच्चे को दे दीजिए, बच्चे बूढ़े सभी को
दूसरे दिन उठते ही यूँ चुटकियों में आपकी जो खांसी है वो 100% गायब होने वाली है। दोस्तों बहुत ही काम का नुस्खा है। मेरा यहाँ पर जो गाँव है वो सभी लोग लगभग इस नुस्खे का यूज़ करते हैं और बहुत ही फ़ायदा मिलता है। इनसे पुराने से पुरानी खांसी भी चली जाएंगी। तो दोस्तों आप हमें कमेंट करना ना भूलें आज का नुस्खा हमारा कैसा लगा। इस तरह के वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ नए नुस्खे के साथ। नमस्कार।